मैम गर्दन ढीला, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे। एक बार फिर से लंबा सांस छोड़ेंगे, सीधा हो जाएंगे। लंबा सांस, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे। गर्दन ढीला रखेंगे, छोड़ेंगे। गर्दन ढीला रखेंगे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे। लंबा सांस, छोड़ेंगे। इधर साइड में आ जाएंगे। इधर घूम जाइए मेरी तरफ। आइए, किनारे आना है और किनारे आ जाइए बस। आप देंगे शरीर एकदम ढीला रखना है। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। जब बोलेंगे तब छोड़ना है। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। उधर घूम जाइए, छोड़िए। हाँ, उधर घूम जाना है। और आ जाइए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। छोड़िए, हाथ छोड़िए, सीधा हो जाइए। यहाँ पे भी आपको दर्द रहता है? यहाँ देखिए थोड़ा सा। हाँ, इधर सीधा हो जाइए मैडम, सीधा हो जाइए एकदम। किनारे आ जाइए और किनारे। इसमें तो दर्द नहीं है। एकदम शरीर ढीला रखेंगे, लंबा सांस छोड़ेंगे। इस साइड आ जाइए। लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे। गर्दन एकदम सीधा रखेंगे। लंबा सांस, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। आराम से करवट लेके पैर इधर करना है, सिर उधर करना है। एकदम शरीर लूज रखेंगे। घुटना में भी दर्द रहता है? लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे। लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे। ये शरीर पे है, बीच में है। लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे।
आप आ जाइए, एक बार करवट लेके नीचे आ जाइए। बताइए तेरा बेड दिलवा दे, बैठिए 2 मिनट। बैठिए इसमें आगे से। ढीला हाथ छोड़िए, हाथ छोड़िए। अब देखिए तो गर्दन रिलैक्स हुआ। घुटना में भी दिक्कत है आपको ना? नहीं, हमको घुटना में नहीं था ज़्यादा, यही था ये। अभी है कंधा में दिक्कत? हाँ। ले छोड़िए तो। लेला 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 देखिए तो ठीक लग रहा है? खड़ा हो जाइए। क्या नाम है मैम आपका? रंजिता देवी, ओके, कहाँ से आया है? चनवारी रोड, पानी टंकी। क्या क्या दिक्कत है आपको? इस समय दर्द था, समय अभी आपके इलाज से मेरा ठीक हो रहा है, बहुत कम हो गया दर्द इस समय। ठीक लग रहा है ना? हाँ, अभी बहुत अच्छा लग रहा है। आप सेटिस्फाइड है हम लोग के इलाज हाँ, से? ठीक है, आपके यहाँ आए तो मेरा बहुत अच्छा हो गया। ओके, थैंक यू। वेलकम।